अच्छा भाई, इधर ऑयल फील्ड्स लगी हुई है, देखें ओपनली, अगर आपको नज़र आए किसी को। क्लीनर का डब्बा आता है चेन क्लीनर का, वो 2 दिन ऐसा कुछ लेगा, और हम करेगा तो फट से करना सकता है। गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, कैसे हैं सब जनाब। आज बहरीन में फर्स्ट सेकंड डे है, लेकिन हाँ कल एक रात गुजारी है, आज फर्स्ट डे है अल्हम्दुलिल्लाह। और बहरीन छोटा सा इतना बड़ा मुल्क नहीं है कि इधर ज़्यादा दिन रुका जाए। मैं कल इधर से मूव करूँगा बहरीन से, और इधर चंद एक जगह हैं जो देखने वाली हैं, जैसे इधर के 2 फोर्ट है, 2 किले हैं जिसको बोलते हैं, किले हैं 2, और एक इधर वो लाइफ ऑफ ट्री है कुछ करके, ट्री ऑफ लाइफ है, लाइफ ऑफ ट्री कुछ इस तरह वो है। तो फ़िलहाल तो चलते हैं वो ट्री देखने के लिए, ट्री ऑफ लाइफ देखने के लिए, फिर इंशाल्लाह आगे को निकलते हैं। लेकिन सर जी इससे पहले कहीं रुकते हैं, चेन बहुत आवाज़ कर रही है और चेन लूज है काफ़ी सारी। अब मेरे पास मेन स्टैंड है नहीं जिसकी वजह से मैं ख़ुद कर सकूं, तो किसी शॉप पे चलते हैं, उधर से करवा लेते हैं, सस्ता ही है। किसी सस्ती शॉप पे जाएंगे, किसी एक्सपेंसिव शॉप पे नहीं जाएंगे। जिधर कहीं सस्ती शॉप होगी उधर चलेंगे। तो चल के क्या नाम है उसका, चेन को क्लीन करवा लेते हैं, चेन को थोड़ा टाइट करवा लेते हैं, फिर आगे इंशाल्लाह निकलते हैं। ये जनाब मॉस्क है। अच्छा, इधर की एक यूनिक चीज़ ये है कि एक जगह पे शिया मॉस्क होगा, एक जगह पे सुन्नी मॉस्क होगा। अक्सर मैंने ये देखी है चीज़ यहाँ पे, क्योंकि इधर कुछ 2012 में सुना था कोई कॉन्फ्लिक्ट फ्लैग हुआ था इधर, और उसमें काफ़ी सारे लोग मारे गए थे शिया सुन्नी का। लेकिन अभी तो कुछ नहीं है, अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है, इधर अमन सुकून है। इधर आप गलियों में फिरो ना, तो गलियों में ऐसा लगता है जैसे पाकिस्तान की गलियों में फिर रहे हो, जैसे लाहौर की गलियाँ हो गई, सियालकोट की, इस तरह गलियों में ऐसे फिर रहे हो। ये सिचुएशन है। रूल ऑफ लॉ को लोग फॉलो करते हैं, इधर सिग्नल्स वगैरह को फॉलो करते हैं, लेकिन ठीक है, कुछ जगहों में नहीं भी करते, कुछ जगहों में करते हैं। मेन हाईवे पे कैमरे वगैरह लगे हुए हैं, बाकी पुलिस नहीं इधर कुछ कहती। मैंने नहीं अभी तक देखा कहीं पुलिस ने किसी को रोका हो या कुछ चेकिंग कर रहे हो, कुछ ऐसा नहीं अभी तक देखा। ठीक है, निकलते हैं इंशाल्लाह। Hi, how are you? Good morning. Good morning. Yeah. I'd like to know, do you repair the bikes also? Yeah, what is the problem, sir? Just need to clean the chain only, Only that one? and maybe need to tighten it up a little bit. Just check if I need it. Yeah, we need. Yeah, we need. Okay, just one second. Okay. Can I just know? put the bike, Okay. just put the- Can I know? Huh? Can I know the charges? You have to charge that one? Yes. Okay, come, take it right side. Only changes with and clean. That's it only. Just take a seat, sir. That's fine. चेन को क्लीन करना है, चेक करने पे है? चेन कटर से करेगा और ऐसा ये से कैसे? चेन भी क्लीन है ना, ये क्लीनर का डब्बा आता है चेन क्लीनर का, वो 2 दिन ऐसा कुछ लेगा, और हम करेगा तो फट से करना सकता है। पेट्रोल से कर लो, मुश्किल है वो। अच्छा है, क्यों क्लीन करने का? ये इस पे काफ़ी डस्ट आ गया ऊपर। क्लीन करेगा तो आपको ज़्यादा, हम करेंगे मुश्किल नहीं, क्लीन करेगा ज़्यादा ये आ जाएगा ना। नहीं नहीं, ना ज़्यादा दिन नहीं होगा सेंटर में, इसका एक्सपी आता है सही है। चेन क्लीन करने का। जब मेरे पास वो है, चेन लुब्रिकेशन मेरे पास है, पड़ी हुई है, वो है मेरे पास। वो डालेगा तो चलेगा। लेकिन अभी थोड़ा टाइट कर दो इसको। ओके ओके। क्लीन करने की भी ज़रूरत नहीं है, नहीं वो मारेगा तो बराबर है, तो उसका वो तो मैंने मारा ऑलरेडी। मारा था एक वो देखे ना, ये देखा, अभी लगा हुआ है, अभी भी ऑयल है, ये तो भी मैंने मारा है, कल मारा ये। करने के बाद वो लूज है कि वो जहाँ है ना। एक मिनट, इसका कितना होएगा? थोड़ा सा टाइट करना है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना, क्योंकि बैठेगा तो फिर नीचे आएगा। हाँ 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा भाई, इधर ऑयल फील्ड्स लगी हुई है, देखें ओपनली, अगर आपको नज़र आए किसी को।
फील्ड लगी हुई है। ये सामने ऑयल फील्ड लगी हुई है, ये भी है ऑयल फील्ड। इस ज़मीन में यानी कि पेट्रोल ही पेट्रोल है, हर जगह पे लगी हुई है। जगह जगह काम चल रहा है। ऑयल म्यूजियम, फर्स्ट ऑयल वेल। जितनी मशीनें सारी रुकी हुई हैं, मे बी यहाँ पे बंद कर दिया काम उन्होंने, नो आइडिया, क्योंकि जगह जगह बने हुए पॉइंट्स, ये बना है वो बना हुआ है। ये देखें, ये लेफ्ट पे चल रहा है, ये चल रहा है। वो सामने चल रहा है। ये चल रहे हैं दो। वो सामने फैक्ट्री है, मुझे लगता है वहाँ पे ये क्लीनिंग का प्रोसेस होता होगा पेट्रोल का। हाँ लाजिम, पहले तो सुना था इधर कोई क्लीनिंग नहीं होती, सारा ये ऑयल यहाँ से निकाल के सऊदी जाता है, सऊदी में आगे क्लीनिंग प्रोसेस होता है, फिर आता है इधर ऑयल। लगता है अभी इन्होंने फैक्ट्री लगाई है अपनी। ये है जी सामने ट्री ऑफ लाइफ। लेट्स सी, कहीं जा सकते हैं पास में, फ्रॉम एनीवेयर। मुझे लगता है उन्होंने क्लोज किया हुआ हर तरफ से सराउंडिंग की हुई है। ये जो ट्री ऑफ लाइफ, ये कुछ ऑलमोस्ट 400 ईयर्स ओल्ड है और हर साल इसको 65,000 से 70,000 लोग देखने आते हैं। नहीं तो ये बिल्कुल एक अकेला दरख्त है पूरे इस एरिया में। ये मनामा से कुछ कह लो 27 to 28 किलोमीटर्स है। ये पूरी कंट्री इतनी छोटी है, इतनी बड़ी कंट्री नहीं है, छोटी सी कंट्री है। मैंने जो नोट किया है इसके मुतालिक वो ये है कि ये कंट्री
अगर आप एक स्ट्रेच से दूसरे स्ट्रेच पे जाते हैं ना, एक कोने से दूसरे कोने में, तो ऑलमोस्ट आई थिंक 52-55 किलोमीटर, 60 किलोमीटर मैक्सिमम, लाइक दैट, इतना है, इससे ज़्यादा नहीं है। लेकिन जो सऊदी से बहरीन का ब्रिज है वो इंक्लूडेड नहीं है। उसके अलावा जो इनकी अपना लैंड बॉर्डर है वो यही 55 टू 70 किलोमीटर्स, 55 to 60 किलोमीटर्स ऑलमोस्ट, इतना ही, इससे ज़्यादा नहीं है। ये इसकी क्या नाम है, एक टूरिस्ट अट्रैक्शन है मनामा की, बहरीन की। ये रून्स है यहाँ पे के बिल्कुल ट्री के नीचे। ये यहाँ पे पहले पुराने घर होते थे, यहाँ पे। ये इसके रून्स है। पहले तो ये बहरीन बहुत छोटी कंट्री होती थी। ये अभी इन्होंने क्या नाम है, ये समुंदर में मिट्टी डाल डाल के वो जो बनाते हैं, ज़मीन बनाई है, फिर उसके बाद इन्होंने बहरीन, ये मनामा सिटी सारी बनी है। ये रून्स है इसके, चारों तरफ है इसके। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये तो देख लिया। अब आगे को निकलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। भाई ये रमल हो या इस तरह पथरीला इलाका हो, पथरीला रोड हो सॉरी, तो उसमें खड़े होकर बाइक चलाने का अपना मज़ा है। बहुत कंफर्टेबल होकर बंदा चलाता है। पेट्रोल आखिरी पॉइंट है। हालांकि जितनी कंट्री है, एक कोने से दूसरे कोने में मैं पहुंच जाऊंगा इसी पेट्रोल में। लेकिन यह कि अभी पेट्रोल डलवा लेते हैं। सुना पेट्रोल यहाँ पे काफ़ी चीप है। घर से कार्ड मशीन हो इसके पास, अब तो कैश है ही नहीं पास, खासकर बहरीन तो बिल्कुल भी नहीं है। फुल फुल फुल। एक मिनट छोड़ दो। कितना हुआ? 2 दिनार 90। ओके, नहीं ओके। 20 दिरहम में टैंकी फुल हो गई है। 21 दिरहम में, ज़बरदस्त, 21 दिरहम में हो गई है। ये सर टेरिटरी शुरू हो रही है बहरीन फोर्ट की। अब देखते हैं कि क्या ये फ्री है कि पे करना होगा इसका। अगर पे करना हुआ तो फिर मेरा मुश्किल है अंदर जाना। फ्री होगा तो लाजिम जाएंगे। अगर पे करना हुआ तो कुछ कम प्राइस में होगा तो फिर है, वरना सॉरी कर देंगे। यही है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। लेट्स सी।